अल्हम्दुलिल्लाह, आज राजपूत डेयरी फार्म पर हमने एक नया संग मील उबूर किया है। हमने अपने फार्म की छत पर 10 किलोवाट का मुकम्मल सोलर सिस्टम इंस्टॉल कर लिया है। ये सिर्फ एक सिस्टम नहीं, बल्कि ग्रीन एनर्जी की तरफ बढ़ता हुआ हमारा पहला मजबूत कदम है। आज जब बिजली की कीमतें आसमान को छू रही हैं, लोड शेडिंग मामूल बन चुकी है और तवानाई के मसाइल बढ़ते जा रहे हैं, ऐसे वक्त में हमें खुद फैसले करने होंगे। हमें अपने मुस्तकबिल की जिम्मेदारी खुद उठानी होगी। सोलर एनर्जी सिर्फ बिजली पैदा नहीं करती, ये उम्मीद पैदा करती है, ये खुद मुख्तारी देती है, ये हमें कुदरत के करीब लाती है। ना धुआं, ना आलूदगी, ना शोर, सिर्फ साफ, महफूज और पायदार तवानाई। दुनिया आज क्लाइमेट चेंज के खतरात से गुजर रही है। मौसम बदल रहे हैं, गर्मी बढ़ रही है, माहौलियाती आलूदगी हमारी सेहत और आने वाली नस्लों के लिए खतरा बनती जा रही है। लेकिन तब्दीली हमेशा एक कदम से शुरू होती है और हमने वो कदम उठा लिया है। आइए हम सब मिलकर ग्रीन एनर्जी की तरफ बढ़ें, अपने घरों, अपने फार्मों और अपने मुल्क के लिए मुस्बत फैसला करें। क्योंकि साफ तवानाई सिर्फ आज का फायदा नहीं, ये आने वाले कल की हिफाजत है। ये है राजपूत डेयरी फार्म की जानिब से एक पैगाम। बदलो सोच, अपनाओ सोलर, महफूज करो मुस्तकबिल। शुक्रिया।